अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अल्लाह के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ जो है आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो अभी मैं खड़ा हूँ अपने बकरा सेटअप पे। तो इस साल मैंने तकरीबन बकरे नहीं लिए, 2 बकरे लिए थे। बाकी जो बकरे हैं मेरे वो अपनी बकरियों के हैं। तो ये पिछले साल का है, ये 2 दांत नहीं हुआ था, मैंने छोड़ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अभी 2 दांत हो गया है। तो ये वाला भी 2 दांत में कन्वर्ट हो गया है। और यहाँ पे दुम्बे भी रखे हुए हैं मैंने प्लस में। तो सोचा कि आज वीडियो बनाऊं और थोड़ा अपडेट करूं अपने दोस्तों को। तो मंडी बहुत महंगी चल रही है भाई। और जो है ना बछड़े जो लेके आते हैं हम बहुत महंगे पल्ले पड़ रहे हैं। तो मुझे 2 दाने मिले, मैं दिखा देता हूं अभी आपको। यहाँ पे ये वाला जो है ना अपना अजरक रंग में, ये एक एक बच्चा ये, और दूसरा यहाँ पे ये वाला। ठीक है, ये 2 मैं लेके आया हूँ 38,000 रुपये की जोड़ी। ठीक है, तो ये बहुत मंडी, ये पिछले जो है ना अपना गया था ट्यूसडे वाले दिन। तो दौड़ जो है ना बकरा मंडी से मैं लेके आया। ये 2 दाने जो है ना अजरक रंग के, ये दोनों मीन्स एक कलर में है, हाइट भी सेम है माशाल्लाह, अच्छे तरीके से जो है ना है। खसी मैंने कर दिए थे, खसी नहीं थे ये वाले। ठीक है, तो खसी मैंने इनको जो है ना करवा दिया, अभी कर दिया मैंने। और खाने वाने में और हाइट में और कलर में भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हैं। तो फ़िलहाल मैंने ये दो दाने परचेज़ किए अभी तक। ठीक है, तो आगे देखते हैं, थोड़ा पैसे का जो है ना फाइनेंशियली जो है ना वो थोड़ा उस वजह से, जो अभी आप देख रहे हैं कि कितनी महंगाई हो गई है और ख़र्चे जो है ना एक्सपेंस ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो उस वजह से तो ये वाले जो है अभी सेटअप रखा हुआ है। तो सोचा क्यों ना अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर करूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस मरतबा जो है ना फ़िलहाल लिए नहीं है, इंशाल्लाह लेने का इरादा है। तो कुछ सिंधी टापरे हैं मेरे पास, और कुछ जो है ना अपना टापरी लिए हैं 2 दाने, और दुम्बे हैं, इनको बेचने का इरादा है अभी। कुछ टाइम के बाद जो ऐसे ही थोड़ा मार्केट जो है ना इनकी अच्छी होगी। तो फ़िलहाल जो है ना अभी अच्छी नहीं है। तो बस इतना ही सा सेटअप है। और जो है ना मैंने कहा दोस्तों को जो है अपडेट करूं। तो मज़ीद ऐसी वीडियोस जो है मैं अपने चैनल पे डालता रहूँगा। मज़ीद वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। और अगर किसी भाई को जो है ना बाय एंड सेल के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो काइंडली जो है ना मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, कोई मसला नहीं है। इजीली जो है ना मैं उसको जो है ना अपडेट कर दूँगा। मंडियों के हिसाब से जो भी है वो भी जो है मैं इंशाल्लाह अपडेट करता रहूँगा। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।